मध्य प्रदेश के पन्ना पवई इमानगंज सर्दी का सितम लगातार जारी है। लगातार 2 दिनों से पड़ रही कड़ाके की ठंड एवं कोहरे से जनजीवन प्रभावित हो गया। कोहरे और ठंड की वजह से लोगों के घरों से निकलना दुश्वार हो गया, जिसके चलते अब देर से घरों से निकलने को मजबूर हैं। शुक्रवार एवं शनिवार को सुबह 6 बजे से 10 बजे तक नगर कोहरे की चादर ओढ़े नजर आ रहा था। छोटे बड़े वाहनों को हेडलाइट का सहारा लेना पड़ा। दिन भर शीतलहर में घुली ठंडी हवा के बीच दिन कटा। ठंड में लोगों को राहत देने के लिए अलाव की व्यवस्था जगह जगह की गई, लेकिन सुबह के वक्त अलाव की अज्ञात लोगों के घरों में उपयोग के लिए ले जाने के अलाव भी ठीक से नहीं जल पा रहे हैं। वैसे अभी आगे भी सर्दी का सितम इसी तरह जारी रहेगा। वहीं इस कोहरे की वजह से सड़कों पर दुर्घटनाओं के मामले भी बढ़ जाने की आशंका रहती है, क्योंकि इतने घने कोहरे की वजह से लोगों को अपने सड़कों पर अपने वाहनों की हेडलाइट जलाकर उन्हें चलाना पड़ रहा है। इन दिनों पूरे बुंदेलखंड में बड़ी ठंडी सर्द हवाएं चल रही हैं और हाड़ कपा देने वाली ठंडी पड़ रही है सर। और सुबह से जो है अगर वाहन चलाते हैं तो उनकी जो है लाइट भी नहीं जो है ज़्यादा दूर तक जा पाती और साइड लेने में भी बड़ी दिक्कत होती है वाहनों की। इतनी ज़्यादा ठंडी है कि लगता है कि जो है सटम ढा रही है। और अलाव वगैरह है तो अलाव भी काम नहीं कर रही, इतनी ठंडी। 2-2 3-3 सूटर भी लोग पहन रहे, फिर भी झाड़ कपा देने वाली 1 बजे तक सोने पड़े। 1 बजे तक जो है सूर्य नारायण दर्शन देते हैं और जो है तब कहीं थोड़ी बहुत राहत लोगों को मिल पाती है। सूनी पड़ी रहती है रोडें, सूनी रोडें पड़ी रहती हैं कोहरे के कारण, बड़ी दिक्कत है सर। और हम लोग भी जो है वाहन चलाने में बड़ी असमर्थता महसूस करते हैं।